अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे जी। आज हम जिस इन्वर्टर का रिव्यू करने जा रहे हैं वो है फॉक्स कंपनी का 10 किलोवाट का ऑन ग्रिड इन्वर्टर। तो ये है जी टी सीरीज G3 3 फेज पीवी ग्रिड टाइड इन्वर्टर। तो चले आए दोस्तों, इसका बॉक्स जो है वो ओपन करते हैं और इसमें इसको निकालते हैं और इसके स्पेसिफिकेशन फीचर जो चीज़ भी है वो सब आप लोगों के साथ डिस्कस करते हैं, आप लोगों को भी दिखाते हैं। तो इसकी इंस्टॉलेशन भी इंशाल्लाह कल करनी है, कल इंस्टॉलेशन भी स्टार्ट हो जाएगी। तो उस टाइम की वीडियो भी आप लोगों के साथ इंशाल्लाह ज़रूर शेयर करेंगे। उससे पहले मैंने कहा कि आप लोगों को दिखा देते हैं कि ये क्या चीज़ है। फॉक्स कंपनी का 10 किलोवाट का ऑन ग्रेड इन्वर्टर है ये। माशाल्लाह देखें इसकी पैकिंग कितनी ही आला क्वालिटी की पैकिंग की गई है, जिसमें टॉप पे हमारे पास हमें देखने को जो चीज़ मिल रही है वो है हमारे पास सबसे पहले ये, जिसमें MC4 कनेक्टर 4 अदद दिए गए हैं। उसके अलावा इसके नट बोल्ट वगैरह हैं और साथ में इसका स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है कि इसको लगाना किस किस तरह से है। नंबर 2, ये इसका स्टैंड है जी, और बेहतरीन हैवी किस्म का स्टैंड बना हुआ है। इसके बाद जी ये हमारे पास हो कप आ जाता है जी, इसमें हम तारें लगाएंगे। 3 फेज जो तारें हैं, मीटर से जो तारें आती हैं वो इसमें लग जाती हैं। उसके अलावा जी ये हमारे पास आ जाता है, अगर एक इन्वर्टर से दूसरे इन्वर्टर को सिंक करना हो तो उसके लिए ये कनेक्टर इस्तेमाल होता है। उसके बाद जी ये डोंगल वाईफाई आ जाती है जी। पैकिंग इसकी ज़रा चेक करें आप लोग, किस तरह से पैकिंग की हुई है। बहुत ही आला क्वालिटी की पैकिंग की हुई है और ज़बरदस्त तरीके से पैकिंग की हुई है। और ये साथ में आप लोग देख सकते हैं कि इसमें स्पेसिफिकेशन भी उन्होंने दी हुई है। और ये देखें, इसने बिल्टी में आना जाना होता है तो उसके लिए ये बहुत ही आला क्वालिटी की इसकी पैकिंग की गई है ताकि ये टूटने का शिकार ना हो। हाँ, तो उसके बाद जी ये देखें, बिस्मिल्लाह, कमाल का इन्वर्टर है जी हमारे पास फॉक्स कंपनी का। इसके बॉक्स को हम हटा देते हैं जी, साइड पे कर देते हैं। ठीक है, माशाल्लाह बहुत ही आला क्वालिटी की पैकिंग की हुई है इसकी। इन्वर्टर्स और भी काफ़ी सारे लगाते हैं हम, लेकिन जिस तरह से इसकी पैकिंग की हुई है ना, इस तरह से पैकिंग नहीं होती। कमाल कमाल। ये ज़रा दिखाएं आप, कैसा सा दोस्तों को दिखाएं। MPPT 1, MPPT 2, उसके अलावा ये सिंक करने के लिए हमारे पास आ जाता है। और इधर वाईफाई डोंगल जो है वो लग जाएगी और ये AC तारें इधर लग जाती हैं इसकी, जो 3 फेज मीटर से आती हैं। बहुत ही बहुत ही अच्छी किस्म का हीट सिंक लगा हुआ है इसमें। और इसकी शेप भी बहुत ही कमाल की है। ये देखें कितना प्यारा स्टाइल से बनाया गया है ये। और ये आ जाता है इसका LCD डिस्प्ले, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। अब चलते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की तरफ, तो वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं कि ये चीज़ क्या है। ये है जी PV मैक्स, 15,000 वाट तक ये सोलर इनपुट करता है। यानी कि मतलब हम इसको 15,000 वाट तक सोलर लगा सकते हैं। मैक्स इनपुट वोल्टेज रेंज जो है वो 1100 वोल्ट तक की हम इसको एक स्ट्रिंग बनाकर दे सकते हैं। PV MPPT वोल्टेज रेंज, जो वोल्टेज MPPT इसका काम करना शुरू करता है वो 140 वोल्ट से 1000 वोल्ट तक काम स्टार्ट कर लेता है। MPPT जो स्टार्ट होता है वो 140 वोल्ट से ऊपर होता है।
उसके अलावा ये नॉमिनल वोल्टेज आ जाते हैं, मैक्स आ जाते हैं, ये का सारी स्पेसिफिकेशन है इसकी। उसके अलावा इस साइड का आप लोगों को दिखाते हैं कि ये इधर उन्होंने सिलेक्टर स्विच लगाया हुआ है। वाओ, डीसी स्विच। इधर से इसको ऑन ऑफ करते हैं, यहाँ पे ऑन हो जाता है, यहाँ पे ऑफ हो जाता है। तो इंशाल्लाह कल आप लोगों को ये इंस्टॉल करेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कि हम इंस्टॉलेशन किस तरह से करते हैं और कितने सोलर पैनल्स इस पे लगाते हैं और किस जगह पे लगाना है। ये इंशाल्लाह सारी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।